मोमबत्ती मम्मा। इधर ले आओ बेटे। Yo bi wo bi wo bi wo wo. Ah! एक बात है, एक बात है। लड़ा दी मैं। बेटा इधर ले आओ। रेहान उसको इधर ले आओ। आप इधर ले आओ, इधर ना, इधर, यहाँ आ जाओ। लो यहाँ पे लगाओ। आ जा ना, जल्दी आ जा। ले इसको यहाँ लगा। ये जो मोम है ना, यहाँ गिराया है, इसके ऊपर लगा। तो मैं तो नहीं ले डाला मम्मा। ये तो आपने बोलना पड़ रही है। मुझे नहीं पता दूसरी। ऐसे ले दाओ ना, इसको नीचे दे ली है। मम्मा दिले दाओ ना, नीचे दे ली है। एक मिनट बेटा, एक मिनट। देखो होगी ना सही। आ जाओ अब, इसको यहाँ लगा दो। उधर गाइयो बेटा, उधर गाइयो, उधर के। ये तो बिल्कुल टूटी हुई है। होगी सीधी खड़ी। आ जाओ, उधर से चलो। ये दिए भी तो लगाने हैं ना। दिए वहां लगाऊंगी, दुकान वाली छत पे। आप वहां चले गए उसको लेके। चलो आराम से उतरना। हाँ सारे आप ही लगा दियो। एक यहाँ रख दो। आराम से उठाओ। यहीं यहीं रखो, इसके ऊपर। बेटा यहाँ से गिरेगा ये। देखो यहाँ पे बोल रही थी मैं। हाँ अब ये यहाँ रख दो। इसको वायर से दूर हो जा, करंट लग जाएगा। कोने पे रख दो, कोने पे। हाँ उधर करो इसको ऐसे। एक वाला ये उधर, यहाँ पे। आराम से आओ। यहाँ पे? हाँ यहाँ पे, यहाँ ऐसे लगा दे। यहाँ पे? एक यहाँ इस कोने पे लगा दो। यहाँ पे? हाँ तो मैं ले दूँ तो नहीं ले दादी आपने तो। लो पकड़ो। अभी देखे कैसे भी। आराम से इसको रखे रखो, ये जल जाएगी फिर। आऊं क्या मैं? हाँ ऐसे रखे रखो, 1 मिनट। इधर देखो अब। कैसी लगी? मजा आया?
थोड़ा सा दूर हो जाओ बेटा। इसको यहाँ एक साइड में रख दे, नीचे नहीं, इससे ऊपर वाली नहीं, इस पे ओटड़ी पे। हाँ बस, और इससे दूर रहना। जला लो, उसी मोमबत्ती के ऊपर जला लो। अच्छा ये बता, मोमबत्ती को क्या बोलते हैं ये पता आपको? कैंडल। आगे से लगाओ इसको, हाँ ऐसे, ऐसे छोड़ते नहीं, इधर देखो, दोबारा से लगा लो, यहाँ से नहीं, आगे से एकदम से हटाया मत करो बेटा, आराम से हटाया करो बस। हाँ इधर देखो, अब अपने अपने आप से दूर रखा करो इसको बस। ये थोड़ा सा इधर आ जाओ ना, ये जला के फिर आ जाइयो। इधर करो, अब इधर करो। ऐसे घुमाना इसको गोल गोल। आहा, अच्छा लगा? ठीक है, इसको अपने आप से दूर रखियो बस। जल गई, रख दो अब इसको वहीं पे। हाँ पूरी जलानी है। पूरी जलानी है? नहीं जला लो। मैं तो जलने वाली तो ठीक है, तो नहीं किया हुआ मम्मा। ओके। तो एक दिन अब बेटा खड़ा नहीं रहा जाता। मम्मा दी एक बार आप डलवाओ। आ रही हूँ। मम्मा मुझे डलना दिलाए। नहीं मैं डलपोत नहीं हूँ। हवा चल रही है। अब क्या लगाओ लगाओ, नहीं लगेगी, चलो जल लगाओ एक बार। एक बार फिर तीन दादी ने उठा दिया पतला। समझदार हो आप तो बेटा, ये बंद हो जाएगी। डैडी हटा हटा। जल गई, यहीं जला लेना, उधर मत जा, वायर है वहां पे, इधर आ जा। इसी पे जला ले, जल गई ना ये अच्छे से। नहीं, आप अपने हाथ को दूर रखो, एक सेकंड। इसको ऐसे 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 घुमा ले। अच्छा लगा? अभी तो दो, छोड़ दो बस। और निकल थी ना। नहीं आगे आगे पर आपकी पकड़ी है। चलो फिर नहीं जलानी ना, तो ये उठाओ यहाँ से बीच में से, उठाओ इसको, इसको उठाओ, ये अनार जलवा दूंगी आपका, उठाओ इसको। नहीं, इसके साथ में जलानी है, क्योंकि ये मोमबत्ती चिपका रखी मैंने मोम के साथ। उठा ले इसको यहाँ से, इसको नहीं, इस डिब्बे को उठा ले यहाँ से। हाँ रुक जाओ। चल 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 चल, उधर जलेगा ये। कैसा लगा? तो अरे ये दोबारा से जल जाएगी।